નમસ્કાર વાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ આઠ વિશે હિન્દી પાઠ છઠ્ઠો જેનું નામ છે ભરત આ પાઠના અભ્યાસ અને સાચાઈનું સોલ્યુશન આપણે કરવા જોઈ રહ્યા છીએ આપણા બધાનું મિત્રો હાર્દિક સ્વાગત છે વધારે સમય લેતા જોઈએ આપણે આ પાઠના અભ્યાસ અને સાચાઈના સોલ્યુશન મિત્રો પહેલો પ્રશ્ન એવો છે કે નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર દઈજીએ प्रश्न पहलो इस एकांके के आधार पर बालक सर्वदमन की विशेषताओं का वर्णन कीजिए तो जवाब सर्वदमन सुंदर स्वस्थ और आकर्षक बालक है उसका मुख अग्नि के समान दमक रहा है उसका साहसी और निर्भय स्वभाव देखकर आश्चर्य होता है सिंह शावक के साथ खेलने में वह जरा भी नहीं डरता शावक की माँ सिंहनी का भी उसे भय नहीं है वह इतना अठी है कि तपस्वियों के समझाने का उस पर कोई असर नहीं होता उसके साथ में चक्रवर्ती सम्राट के लक्षण है उसे खिलौनों से स्वाभाविक लगाव है बीजो प्रश्न से सरोदमन के व्यवहारों को देखकर दुष्यंत के मन में कौन कौन से विचार आते थे तो मित्रों ने जवाब है सर्वदमन का साहस निर्भयता और बालहट देखकर दुष्यंत बहुत आनंदित होते हैं उनके मन में सर्वदमन के प्रति प्रेम उमड़ आता है सर्वदमन के मुख पर अग्नि जैसी दमक देखकर उन्हें आश्चर्य होता है उन्हें लगता है कि यह नीचे ही किसी तेजस्वी वीर का पुत्र है बालक के हाथ में चक्रवर्ती जैसे लक्षण और उसकी कमल जैसी हथेली देखकर वे आनंद और आश्चर्य में डूब जाते हैं सर्वदमन के हाथ से सिंह शावक छुड़ाते समय वे बालक के हाथ का स्पर्श कर अत्यंत सुख का अनुभव करते हैं वे सोचते हैं कि जब उन्हें इतना सुख होता है तो जिस भाग्यवान का बेटा यह है उसे कितना सुख होगा इस प्रकार सर्वदमन के व्यवहार को देखकर दुष्यंत के मन में तरह तरह के विचार आते थे तीजो प्रश्न है इस एकांक में निहित पात्रों का अंतर्निहित मूल्य बताइए यमें पहलो है दुष्यंत अने सर्वदमन तो दुष्यंत विषय जोइे तो राजा दुष्यंत कोमल हृदय के व्यक्ति है बालक सर्वदमन की बाल चेष्टाएँ उन्हें मुग्ध कर देती है उसके प्रति राजा के मन में स्नेह उमड़ने लगता है वे सोचते हैं कि वह उनका पुत्र होता तो कितना अच्छा होता फिर ऐसी घटनाएं घटती है जिनमें सिद्ध हो जाता है कि बालक सर्वदमन उन्हीं का पुत्र है तब दुष्यंत के आनंद की सीमा नहीं रहती उनका पितृदय वात्सल्य से भर जाता है त्यारेद सर्वदमन सर्वदमन असाधारण बालक है आश्रम की तपस्विनियाँ उसे सिंह शावक को छोड़ देने के लिए समझाती है पर वह उनकी बात नहीं मानता दुष्यंत से वह जरा भी परिचित नहीं है फिर भी वह उनके कहने पर सिंह शावक को छोड़ देता है उसकी सूरत भी दुष्यंत की सूरत से मिलती है अपराजित नामक रक्षा सूत्र भी प्रमाणित कर देता है कि सर्वदमन दुष्यंत का ही पुत्र है इस प्रकार पिता और पुत्र दोनों एक दूसरे से अनझन है फिर भी उनके बीच पिता पुत्र जैसी भावधारा बहने लगती है। ત્યારબાદ મિત્રો એક પ્રશ્ન છે કે નિમનલગિત પરિચ્છેદકો ધ્યાનપૂર્વક પટકર دیے گئے પ્રશ્ન કે ઉત્તર दीजिए। તો અહીંયા એક આખો પેરેગ્રાફ આપેલા છે. તમે આ જોઈ શકો છો. અને એની નીચે કેટલા પ્રશ્નો છે તો આપણે ડાયરેક્ટ પ્રશ્નો જોઈએ તો પહેલો પ્રશ્ન એવો છે એક اچھا જંગલ શું કહેલાતા હૈ? એક اچھا જંગલ જૈવિક ભંડાર ઘર કહેલાતા હૈ. બીજો પ્રશ્ન जंगल को ज़्यादा छांटने या खत्म करने में क्या नुकसान होता है तो जंगल को ज़्यादा छांटते या खत्म करने से अत्यंत उपयोगी पर जरूरत के समय काम आने वाली बहुमूल्य वस्तुएं नष्ट हो जाती है तीजो है इस परिषद को उचित शीर्षक दीजिए तो जंगल की सुरक्षा हमारा कर्तव्य चौथा प्रश्न है पर्यायवाची शब्द लिखिए जो है तो यहाँ जंगल घर ने बहु तो जंगल एट वन તો એટલે ગ્રુહ આવાસ અને બહુત એટલે અધિક પાંચમો પ્રશ્ન ઈ પરિચ્છેદ આધાર દો પ્રશ્નો બનાઈએ એમાં પહેલું છે કે જંગલોની સુરક્ષા કેમ આવશ્યક છે અને બીજું છે જંગલ અમારે લિયે મહત્વપૂર્ણ કેમ હોય તો આ રીતે બે પ્રશ્નો છે ત્યાર બાદ સ્વચ્છ અપની અપની એ અંતર્ગત એક પહેલો પ્રશ્ન છે આપકો કонસા ટીવી પ્રોગ્રામ અચ્છા લગતા હે ક્યો 10 15 વાક્ય મે વર્ણન કીજીએ ઉત્તર દેખતે હે आजकल टीवी के विविध चैनलों पर कई प्रोग्राम दिखाए जाते हैं सीआईडी, क्राइम पेट्रोल रसोई शो सास बिना ससुराल समाचार बड़े अच्छे लगते हैं कुछ तो लोग कहेंगे तारक मेहता का उल्टा चश्मा आदि प्रोग्राम बहुत लोकप्रिय है इन प्रोग्रामों में तारक मेहता का उल्टा चश्मा नामक कार्यक्रम मुझे बहुत अच्छा लगता है यह स्वच्छ पारिवारिक कार्यक्रम है इसमें गोकुलधाम सोसाइटी के सभ्यों के जीवन से संबंधित विविध प्रसंगों और घटनाओं का वर्णन और सुंदर चित्रण है जेठालाल दयाबेन, डॉक्टर हाथी बबीता जी सोढ़ी और सेना आदि पात्रों का अभिनय शानदार है एक दिन जेठालाल अपने ही गोदाम में अपने सहायक नटुका का के हाथों गलती से कैद हो जाते हैं इसके कारण उन पर जो बीतती है उसका बड़ा मार्मिक चित्रण दिखाया गया था इसके अतिरिक्त टप्पू सेना की शरारत सोसाइटी का खेल महोत्सव पत्रकार पोपड़लाल की पार्टी आदि प्रसंगों का प्रदर्शन बहुत ही मनोरंजक था इस सीरियल में दिखाए जाने वाले सभी प्रसंग सुरुचिपूर्ण एवं शिष्ट होते हैं विविध प्रसंगों में आश्चर्य ढंग से निष्पन्न होता है सब प्रसंग बहुत ही मनोरंजक एवं शिक्षाप्रद होते हैं इसीलिए तारक मेहता का उल्टा चश्मा प्रोग्राम मुझे बहुत अच्छा लगता है बीजू से आप कक्षा में पढ़ाई कर रहे हो तब भूकंप आ जाए तो आप क्या करेंगे तो कक्षा में पढ़ाई करते समय यदि भूकंप आ जाए तो मैं खड़ा होकर जोर से चिल्लाऊ भागो भागो जल्दी बाहर निकल जाओ भूकंप आया और ऐसा चिल्लाते हुए साथियों के साथ में शाला भवन से बाहर आ जाऊँगा त्यारो प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्नों के, के, के उत्तर दो दो वाक्यों में लिखिए साज्ञा प्रश्न है ऋषियों ने बालक का नाम सर्व क्यों रखा तो बालक वन में पशुओं के बच्चों के साथ निडर होकर खेलता था उसके इसी साहसी और निर्भीक स्वभाव के कारण ऋषियों ने उसका नाम सर्वदमन रखा था बीजो प्रश्न दुष्यंत बालक के प्रति आक्रोश क्यों हो रहे थे बालक स्वस्थ सुंदर निर्भीक तथा अठिला था उसकी इन्हीं विशेषताओं पर मुग्ध होकर दुष्यंत उसके प्रति आकृष्ट हो रहे थे तीजो प्रश्न दुष्यंत ने पूर्ववंशीय जीवन की कौन सी दो रीतियाँ बताई उत्तर है दुष्यंत ने पूर्ववशीय जीवन की ये दो रीतिया बताई वे युवावस्था में मोहल्लों में रहकर पृथ्वी की रक्षा और पालन करते हैं और वृद्धावस्था में वे तपस्वियों के आश्रम में वृक्षों के नीचे कुटी बनाकर रहते थे बीजो है कि चित्रों का अवलोकन करके अपने शब्दों में कहानी लिखिए तो अँ के चित्रों से मित्रों तुम्हारा पुस्तक में तो एना दर एक वार्ता से अपने लखनी शीर्षक से લકડહારા ઓર દેવદૂત તો આખી આ વાર્તા છે આપેલી છે તમે જોઈ શકો છો આ થોડી વાર વિડીયોને અટકાવીને પણ તમે છે એ આખી વાર્તા લખી શકો ત્યારબાદ એ કેટલીક બાબતો અહીં પણ છે દર્શાવેલી છે તમે આ જોઈ અને વાંચી શકો છો લખી શકો છો તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે સજ્જયના અને અભ્યાસના પ્રશ્નોનો પૂર્વ જવાબ આપવાનો પ્રયત્ન કરેલો છે જો તમને વિડીયો સારો લાગે તો અન્ય વિદ્યા સુધી પહોંચાડો બધાયને ખૂબ શુભેચ્છાઓ કે તમે જન્માષ્ટમીમાં તહેવારો ઉજવી રહ્યા છો અને આ દિવસોમાં ખૂબ આનંદમાં રહો હસતા રહો ખેલતા રહો અને મસ્ત રહો હવે મળીએ આપણે નવા જ વિડીયોમાં